चलिए दोस्तों, आज हम आपको सिस्टम असेंबल करना बता रहे हैं, ठीक है ना। सबसे पहले तो ये हमारा मदरबोर्ड है और ये हमारे हाथ में जो है अभी ये सीपीयू है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा और कैमरामैन से बोलेंगे कि थोड़ा सा नज़दीक से दिखा दे। हाँ, जूम करके। ये आपका जो सीपीयू है ये पेंटियम ड्यूअल कोर है, ठीक है। ये मदर भी उसी अकॉर्डिंग आपका है। सबसे पहले तो इसको हम सीपीयू को लगाएंगे और इसमें भी लगाने वक्त एक चीज़ का ध्यान देना है, ऐसे नहीं कि कैसे भी लगा देंगे तो ये वर्क करने लगेगा। इसमें एक चीज़ का ध्यान देना है कि देखेंगे कि इसके एक कोना पे एरो मार्क दिया हुआ है, ठीक है। अब इसको जहाँ पे भी एरो मार्क रहेगा वहीं पे हम लोग को लगाना है। तो ये एरो मार्क और इस पे भी यहाँ एक पिन कम है, तो ऐसे ही ये लगेगा, तभी जाके ये वर्क करेगा। अगर आप गलत तरीके से लगाते हैं तो ये आपका पिन भी डैमेज हो जाएगा और उस तरीके से आपका काम भी नहीं करेगा, ठीक है। अच्छे तरीके से लगा देते हैं। उसके बाद अब इस सीपीयू को क्या है कि चलेगा तो ये तो हीट होगा ही, इसको हीटिंग को एब्जॉर्ब करने के लिए हम एक इसमें फैन लगाएंगे। उसके पहले यहाँ पे हीटिंग पेस्ट लगा हुआ है ऑलरेडी, नहीं लगा होता तो थोड़ा सा हम और लगा देते। उसके बाद ये हमारे पास कंसिस्टेंट का फैन है, बहुत अच्छा फैन है ये। इसको हम इस तरीके से लगाएंगे, पहले वो लगेगा। हाँ, इसका ये एक स्लॉट दिया हुआ है नीचे से स्क्रू कसने के लिए, हमने लगाना भूल गया था। चलिए, अच्छी बात है जावेद भाई ने हमको बताया। देखिए, इसको हम लगा दिया ऐसे, ऊपर आ गया। अब जाके इस पे हम यहाँ अपना स्क्रू फैन का कर सकते हैं। ये हमने अपना फैन भी लगा लिया, ठीक है। देखिए, ये फैन भी लगाने के वक्त हम लोग को थोड़ा सा चीज़ का ध्यान देना है, क्योंकि फैन में ये एक केबल लगा हुआ है जो कि हमारे बॉडी से अटैच होता है, मदरबोर्ड से। अब इस चीज़ को हमको ध्यान ये देना है कि जो भी हो, ये हमारा केबल यहाँ पे फैन लगाने के लिए एक जगह दिया हुआ है। यहाँ पे सीपीयू फैन लिखा होता है ऑलरेडी बोर्ड पे, देख लीजिए यहाँ पे अच्छे तरीके से। यहाँ तो ये चीज़ जैसे यहाँ लगेगा तो ऐसा नहीं कि अब इस तरीके का हम लगा देंगे तब तो मेरा केबल ही नहीं पहुँचेगा, है ना। तो इस चीज़ को इसीलिए ध्यान में रखते हुए इसको प्रॉपर सही तरीके से लगाएंगे। देख लेंगे कि हाँ, यहाँ से ये पहुँच रहा है, ये लग भी जा रहा है, यानी कि ये मेरा पोजीशन सही है। उसके बाद जाके हम इसमें स्क्रू दिया रहता है, ये स्क्रू कर देंगे। और हाँ, एक चीज़ और ध्यान देना है कि इसका स्क्रू क्या है कि निकलता नहीं है। बहुत लोग कोशिश करते हैं कि चलिए भाई इसको निकाल लें, ऑलरेडी इसमें स्प्रिंग लगा हुआ है। सिर्फ हल्के हाथों से बहुत ज़्यादा वजन नहीं देना है और आहिस्ता आहिस्ता इसको स्क्रू को कस देना है। पहला जब यहाँ पे लगाएंगे, देखिए यहाँ पे हमने ये स्क्रू कसा तो इसको हल्का सा कसा, ऐसा नहीं कि पूरा से कस देंगे। अगर पूरा से कस देंगे तो ये ऐसे उठने लगेगा तो दूसरा अच्छे तरीके से कसा नहीं पाएगा और इसमें हमारा बोर्ड डैमेज होने का चांसेस रहते हैं। इसलिए थोड़ा सा जब उधर कस देंगे, दूसरा नट स्क्रू जो कसेंगे हम ये क्रॉसिंग में कसेंगे, थोड़ा सा बॉडी में चला जाए। उसके बाद ये भी हल्का सा कस के फिर तीसरा हमने यहाँ से स्टार्ट किया अपना कसना, ठीक है ना। ये जब हो जाए तो फिर हम अपना चौथा भी कस लेंगे। ये हमारा फैन का प्रोसेस हो गया पूरा, ठीक। अब ये चीज़ अब इसमें हम लगाएंगे, देख लेंगे फैन का तो प्रोसेस पूरी तरीके से हो गया। अब यहाँ पे हमारे पास है रैम है जो कि 1 GB का है। यहाँ पे लिखा हुआ है PC2 5300U, ये इसका मॉडल नंबर हुआ। तो ये जो PC2 लिखा हुआ है तो इससे हम समझ जाएंगे कि ये DDR2 है, 1 GB का रैम है। और सबसे आसान तरीका है, DDR2 है, DDR3 है, जानने के लिए हमारे जो स्लॉट दिए हुए हैं यहाँ पे एक वोल्टेज लिखा रहता है। हो सकता है आपको कैमरा में ना दिख रहा हो, बहुत छोटा लिखा रहता है, तो इसको थोड़ा सा आप जूम करके अपने मोबाइल से या नज़दीक करके देखिएगा तो दिखेगा। यहाँ पे लिखा है 1.8 वोल्ट, यानी कि ये इतने वोल्ट का रैम एब्जॉर्ब करता है। तो 1.8 वोल्ट का मतलब है कि ये DDR2 ही इसमें लगेंगे और इसमें हम 1 GB का लगा रहे हैं। इसमें 2 स्लॉट दिए हुए हैं, हम 2 रैम भी इसमें लगा सकते हैं। और हाँ, सबसे पहले इसको ध्यान देना है कि कट कहाँ पे है। यहाँ पे बीच में कट दिया हुआ है, ये यहीं पे आना चाहिए। अगर हम इसको उल्टा लगा देंगे तो ये मेरा डैमेज होने का चांसेस रहते हैं। और DDR2 में एक और चीज़ होता क्या है कि यहाँ पे जो पिन होते हैं, पिनों की संख्या है ये लिखी रहती है, एक साइड 1
और 120 लिखे रहेंगे। जैसे ही दूसरे साइड पलटेंगे तो 121 से स्टार्ट होता है और ये 240 तक जाता है। 240 है यानी कि ये हमारा DDR2 है, ठीक है। तो अब इसको हम प्रॉपर वे में लगाएंगे ताकि ये डैमेज ना हो। स्लॉट का ध्यान रखते हुए हम इसको लगा देंगे, ठीक है। और जैसे ही ये चला जाएगा तो सिर्फ दोनों साइड हम पकड़ के इसको अच्छे से प्रेस कर देंगे। जैसे हम इसको प्रेस करेंगे तो दोनों साइड से ये लॉक हो जाएगा प्रॉपर वे में। अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने इस SMPS भी है जो कि अपना फोंटा कंपनी का है, ये भी अच्छा काम देता है, ठीक है ना। ये मेनली तौर पे काम क्या देता है, तो ये आपको सप्लाई देता है बोर्ड में। अगर ये नहीं रहे तो फिर किसी काम का ही नहीं रहे। अब इसको लगाते वक्त हम एक चीज़ का ध्यान देंगे कि यहाँ पे देखिए 2 नट दिए हुए लगाने के लिए स्क्रू, एकदम एक इक्वल है और यहाँ पे भी है इक्वल है, यानी कि ये यहीं पे लगेंगे। इस साइड देखिए कोई स्क्रू नहीं है, एक साइड स्क्रू है, दूसरे साइड स्क्रू नहीं है, बराबर में नहीं है, ऊपर नीचे है, लेकिन जहाँ एकदम एक इक्वल रहे वही ऊपर में आएगा। इस चीज़ को हम ध्यान में रखते हुए हम लगाना स्टार्ट करते हैं। देखिए ये मेरा एडजस्ट हो गया, इसको हमने स्क्रू लगाना स्टार्ट किया। स्क्रू ले लेते हैं, इस बोर्ड को फिलहाल साइड कर देते हैं तो इससे जगह बन जाए। स्टार्ट करें स्क्रू तो एक हम पहले ऊपर में लगा दें थोड़ा सा हल्का सा, और फिर हम उसको तिरछे वाले पे लगा दें। कभी भी स्क्रू अच्छे तरीके से सेट हो जाती है, कुछ डैमेज होने की संभावना नहीं रहती है। और यहाँ पे भी एक जो है फिटिंग कर लेंगे। इसमें एक और स्क्रू है। सिंपली तरीका है पार्ट बाय पार्ट बताने का, स्टेप बाय स्टेप बताने का, इस वजह से वीडियो लंबी हो रही है, तो इसलिए आप लोग बोर ना होइए, धीरे धीरे सब सीख जाएंगे। अगर जल्दी बताने की होती तो जल्दी भी बता देते, लेकिन इसमें क्या है कि जो बिगनर्स है वो लोग सही तरीके से नहीं सीख पाते। चलिए ये हो गया हमारा SMPS का काम। और ये अब सारे चीज़ हमारे केवल दिए हुए हैं कैबिनेट में। अब इसको हम बाद में ज्वाइन करेंगे, इसके बारे में बताएंगे। सबसे पहले क्या करते हैं कि हम अपना मदरबोर्ड को इसमें फिक्स कर लेते हैं। फिक्स कैसे करेंगे, फिक्स करने से पहले ये देखिए इसमें एक प्लॉट दिया हुआ रहता है। जब भी आप अपना ये मदरबोर्ड खरीदने जाएंगे तो ये प्लॉट दिया हुआ रहता है, तो इसको सबसे पहले आसानी से लगाने हैं। इसमें भी आपको ध्यान देने हैं कि यहाँ एक कीबोर्ड का और माउस का सिंबल दिया हुआ है, तो ये हमेशा आगे की तौर लगेंगे, ऐसा नहीं कि पीछे की तौर लगा देंगे। अगर पीछे की तौर आप लगा देंगे तो आपका काम नहीं होगा। देख लीजिए यहाँ पे सिंबल दिया हुआ है कीबोर्ड का और माउस का, तो इसको हम आसानी से एकदम आगे की ओर लगाएंगे। इसमें लगाने में बहुत ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं आएगी, बराबर से सिर्फ हम फिटिंग कर लेंगे। चलिए ये हमारी फिटिंग, ये हमारी इसमें क्या है कि थोड़ा सा बाहर की तरफ रह जाएगा तो आपका जो स्क्रू वगैरह है या इधर से जब भी आप कुछ लगाएंगे तो वो प्रॉपर वे में काम नहीं करेगा। अब इसको हम लगाते हैं। देखिए आपने वहाँ पे तो ध्यान दे दिया कि हाँ कीबोर्ड का स्लॉट और माउस का स्लॉट आगे होना चाहिए। यहाँ पे भी देख लें कि ये जो चीज़ है हमारा PS2 पोर्ट है, इसमें कीबोर्ड एक माउस लगता है, तो इसको भी हम आगे के तौर पे ही रखेंगे, तभी जाके सेट होगा। ऐसा नहीं कि पलट देंगे, ठीक है ना। अच्छे तरीके से सेट करते हैं। अंदर एक स्क्रू दिया हुआ रहता है, देख लीजिए यहाँ तो थोड़ा सा अच्छे तरीके से स्क्रू दिया रहता है। तो कभी भी ये लगाएं तो ये कोशिश ना करें कि हाँ आगे की तरफ पूरा धक्का दे के लगाएं। ये कोशिश करना है कि हमारे स्क्रू पे ही आके, ये जो स्क्रू हम दिखा रहे हैं यहीं पे आके मेरा वो रुक जाए, ताकि हम स्क्रू जब कसे तो वहाँ आसानी से कस जाए, तो वो मेरा प्रॉपर फिटिंग होगा। अदरवाइज वो फिटिंग प्रॉपर वे में नहीं हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब इस चीज़ को हम स्क्रू लगाते हैं एक एक करके। ये एक लगा। इसमें भी हमेशा ध्यान देना, कभी भी स्क्रू लगाने की बात है तो हमेशा क्रॉसिंग में ही स्क्रू लगाने पे ध्यान देना है।
ऐसा नहीं कि एक साइड पूरी तरीके से कस दिए दूसरा छोड़ दिए। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि हमारे जो SMPS से आए हुए थे, यहाँ पे एक है हमारे पास, इसका नाम है ATX, ठीक है ना। ये हमारे मदरबोर्ड में पावर देने का काम करते हैं। तो ये आपको यहाँ पे स्लॉट बना हुआ है, ATX स्लॉट बोलते हैं इसको। तो यहाँ पे भी हमारे पास है। तो इस पे एक चीज़ का ध्यान देना है कि एक कट्स दिए हुए हैं पिन, जिसको अगर हम निकालते तो ऐसे दाब के निकालना पड़ता है। तो इसको जब भी लगाएंगे तो ऐसे हम आगे की तरफ लगाएंगे ताकि अच्छे तरीके से पिन जाए। ये इसका काम ये है कि हमारे मदरबोर्ड में पावर सप्लाई देता है, उसका नाम ATX आपका हुआ, ठीक है ना। और आपके पास एक और यहाँ पे है, इसको हम बोलेंगे मिनी ATX। इसका काम ये होता है कि ये हमारे CPU को पावर देता है। जो अभी हमने फैन के नीचे लगाया था वही था CPU, तो ये कनेक्टर और CPU के बगल में ही वो उसका कनेक्टर रहेगा। तो इस चीज़ को भी हम अच्छे तरीके से फिटिंग कर देंगे। उसके बाद हमारे पास ये बचते हैं एक जो कि SATA कनेक्टर होते हैं। तो SATA कनेक्टर पहले हम हार्ड डिस्क लगा लें, उसके बाद इसको लगाना स्टार्ट करेंगे। देखिए यहाँ पे ये हमारे पास है हार्ड डिस्क है, और ये आपका 160 GB का हार्ड डिस्क है, वेस्टर्न डिजिटल का है। अब इसको हम सबसे पहले लगा लेते हैं। इसको लगाने के लिए देख लीजिए यहाँ पे बहुत सारे दिए हुए हैं। अब यहाँ जहाँ भी आपको सूटेबल लगे वो चीज़ लगा लेंगे। ध्यान देना है कि ये लगाने से पहले देखिए यहाँ पे हमने हार्ड डिस्क लगाया, तो इसका एक खांचा बना हुआ है कि उसी खांचे में लगाना है। नीचे देखिए स्लॉट बाय स्लॉट लगे हुए हैं, ऐसा नहीं कि कहीं भी लगा देंगे तो ये लग जाएगा। तो ये खांचे बने हुए, उसी खांचे के अनुसार इसको हमने अंदर लगाया। और फिटिंग करने के लिए यहाँ पे देखिए यहाँ और यहाँ दिए हुए हैं। तो यहाँ पे आपको स्क्रू को मिला देना है ताकि स्क्रू ड्राइवर यहाँ कसने के लिए आ जाए, और ये हार्ड डिस्क थोड़ा सा इस तरीके से बाहर की तरफ हमारा दिखाई दे। अब जाके इसको हम स्क्रू इसमें लगाते हैं ताकि ये अच्छे तरीके से फिटिंग हो जाए। चलिए अब इसको हम लगाते हैं। एक हमारे पास और SATA केबल होंगे। देखिए ये है आपका SATA केबल। तो इस तरीके का जो भी आपका स्लॉट दिया रहेगा ये हमेशा आपके लगेगा हार्ड डिस्क में, और ये होता है कनेक्टिंग करने का। तो इस तरीके का जो भी स्लॉट होगा ये आपके CPU में जगह बना हुआ है। SATA कनेक्टर जहाँ पे है देख लीजिए, ये पीला कलर का है, ठीक है ना। कलर कोई भी हो, ये ध्यान नहीं देना है कि पीला है, किसी किसी में ब्लैक भी रहते हैं। तो इसलिए इस तरीके का स्लॉट हो जहाँ कट हो, तो यहाँ पे हम इसको अच्छे तरीके से ऐसे सेट कर देंगे। और उसके बाद जो हमारे ये SMPS से आए हुए थे, तो ये है SATA कनेक्टर थे। तो इसको हम अपने हार्ड डिस्क में एक लगा देंगे। इसको अच्छे तरीके से लगाना है, सही तरीके से। देख लीजिए गलत लगा देंगे तो ये लगेगा भी नहीं और काम भी प्रॉपर वे में नहीं करेगा। अच्छे से फिटिंग कर देना है। और दूसरा जो हमने SATA कनेक्टर से लगाया था, कनेक्ट किया था, तो इसको भी हम अपने हार्ड डिस्क से लगा देंगे ताकि इसको यहाँ से जो हमने SMPS से लगाया था तो वहाँ से पावर मिले, और ये जो हमने लगाया SATA केबल की वजह से, तो ये हार्ड डिस्क का उसमें डाटा अपना ट्रांसफ़र करने का काम करें। ये चीज़ हो गया। अब देखिए हमारे जो कैबिनेट में थे तो कुछ बहुत सारे ये थे पिन थे। अब इस पिन को हमको ध्यान देना है। एक यहाँ पे ऑडियो पिन लिखा हुआ है और USB पिन लिखा हुआ है। सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात इन चारों में है, क्योंकि लोग भूलते इसी में है, इसलिए इसको आप थोड़ा सा ध्यान से देख ले और भूले ना। 6 होगा, 6 ये 4 और एक और हमारा पिन होगा जो कि 6। यही ज़्यादा लोग भूल जाते हैं कैसे लगाना है, तो इसलिए इस चीज़ को ध्यान देना है। देख लीजिए एक पे लिखा है पावर SW और रीसेट SW, हार्ड डिस्क HDD LED, उसके बाद पावर LED और पावर LED माइनस और पावर LED प्लस, यानी कि पॉजिटिव और निगेटिव 2 चीज़ दिए हुए हैं। अब इस चीज़ को लगाने के लिए सबसे पहले हमको ध्यान देना है कि इसमें जो आपका हार्ड डिस्क के थे LED वाले, सॉरी, ये HDD LED, इसको हम सबसे पहले अपने कैबिनेट में वहाँ लगाएंगे जहाँ पे आपका स्लॉट दिया हुआ है। तो स्लॉट दिया हुआ अंदर दिया हुआ है, थोड़ा सा हो सकता है कि पिन बने हुए हैं, ये प्लस रहते हैं जहाँ पिन दिया रहे। देख लीजिए थोड़ा सा तीर का निशान दिया होगा, ये प्लस होंगे, और जो नहीं जहाँ पे निशान है वो माइनस है। तो उस पर भी आपके बोर्ड पे भी प्लस और माइनस का ध्यान देना है, उसी तरीके से लगाना है ताकि आप गलती ना कर बैठे। और इस साइड भी आपको ऐसे
प्लस और माइनस का सिंबल दिया हुआ है कि रेड वाला प्लस है और वाइट वाला आपका माइनस है। तो उस चीज़ को ध्यान देते हुए हम यहाँ पे हम आपको पिन लगाने की बात कर रहे थे। अब सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि यहाँ पे SDD LED जो लिखा है, तो प्लस माइनस का ध्यान देते हुए हम अपने बोर्ड में इसको लगा देंगे। प्लस इसमें भी आपका लिखा हुआ है, इस साइड आपका माइनस है, उस साइड प्लस है, तो माइनस को माइनस की ओर और प्लस को प्लस की ओर अच्छे तरीके से इसको सेट कर देंगे। जैसे ही सेट हो जाएगा तो उसके बाद हमको ध्यान देना है कि हमने अभी लगाया SDD वाला लगाया, तो उसके बाद आपको आएगा ये देखिए पावर LED दिया है, एक माइनस और एक प्लस, यानी पॉजिटिव और नेगेटिव, ये आपको दिख रहे होंगे। तो इस चीज़ को भी हमको जस्ट उसके बगल में ही अपोजिट साइड में प्लस और माइनस का ध्यान रखते हुए हमको लगा देना है। माइनस को माइनस प्लॉट में और प्लस को प्लस पर। अब यहाँ पे हमारे पास बच गए दो, एक ऑडियो पोर्ट और एक USB पोर्ट। तो USB पोर्ट का यहाँ पे लिखा होगा FUSB2, FUSB1, तो आप हमको किसी में भी फिलहाल लगा सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान देना है कि एक साइड आपका ये नहीं है, कनेक्ट करने के लिए जगह नहीं दिया हुआ है। तो इस चीज़ को हम ध्यान देंगे कि बोर्ड पे किस साइड एक पिन नहीं है, वैसे ही सेट करेंगे। अगर गलत तरीके से करेंगे तो आपका बोर्ड डैमेज हो सकता है, ठीक है। वो लग गया। और दूसरा यहाँ पे है ऑडियो पोर्ट। तो ऑडियो पोर्ट आपका जहाँ पे हेडफोन लगाने की जगह होती है, तो ऑडियो पोर्ट भी वहीं पे हो गए। यहाँ भी एक आपका कनेक्टर लगाने के लिए जगह नहीं है, तो इस चीज़ को भी ध्यान रखते हुए हम इस तरीके से लगाएंगे ताकि वो आसानी से लग जाए। बोर्ड पे भी एक जगह नहीं दिया होगा। ये मेरा कनेक्ट हो गया, ठीक है। ये देखिए हमने सारा अब कैबिनेट लगा दिया। अब ये आपका जो भी वायर है, तो इसको अच्छे तरीके से अंदर फिटिंग करके और इसमें होल्ड कर देना है ताकि ये फैन के पास कोई भी लगे ना, अदरवाइज आपका फैन चलने में प्रॉब्लम होगा। तो ये हमारा था असेंबल करने का पूरा प्रोसेस। और उसके बाद ये हमारा दिया हुआ है इसका लास्ट कैबिनेट, जो कि हम इसको अच्छी तरीके से अपना स्लॉट देके ये लगा देंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक निशान दिया हुआ रहता है जो कि अंदर से है, तो यहाँ भी एक बना हुआ है स्लॉट, तो इसमें हमने आसानी से ये लगाया, ये कैबिनेट लगा दिया और इसका ये स्क्रू ड्राइवर हमने सेट कर दिया। चलिए, तो ये मेरा असेंबल प्रोसेस पूरा हुआ। और किसी भी तरीके का दिक्कत है तो आप हमसे जान सकते हैं। तो ये हमारा पूरी तरीके से असेंबल प्रोसेस मैंने कंप्लीट हो गया। इसमें हमारे साथ बहुत लोग हमारे मित्र भी हैं, जैसे कि ये हमारे जावेद भाई भी हैं, ये भी हैं, और एक इमरान भाई भी हैं जो बहुत देर से वीडियो भी बना रहे हैं, वो भी अपना परिचय दे देंगे। तो हम लोगों ने आज ये अपना असेंबल करने का प्रोसेस किया, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये लैपटॉप असेंबल के बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे, ठीक है। धन्यवाद।